क्या क्या? मत जाओ, मैं इनको कह रहा पुल के पास जा रहा हूं। कौन जा रहा है? आप क्यों जाओगे? आप अब नहीं जाओगे? अब मत जाओ, पानी भरिए यहाँ, कैसे जाओगे? चौकी से पूरा सामान निकाल दो। हाँ निकाल लीजिए। अरे भैया आधा घंटे में सब बाइक जलमग्न हो गया है पुल। हाँ जी स्कूल पूरा डूब आएगो तो आगे आएगो नहीं पड़ो अरे को राजली उधर रामू छोड़ा पहुंची तो राजली को पड़ो वो बनाएगा। मेरे पूरे ये हो रहे थे।